अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आ गए यूडीएफ कैटल फार्म में। तो चलते हैं, आ जाए। अल्लाहु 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 अल्लाह अल्लाहु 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 अल्लाह अस्सुब्हु बदा मिन तलअतिही वल्लैलु दजा मिन वफ़रतिही अल्लाहु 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 अल्लाह अल्लाहु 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 अल्लाह कंजुल करमी मौलन निअमी हादिल उममी लिशरीअतिही अल्लाहु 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 अल्लाह अल्लाहु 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 अल्लाह अज़कन नसबी अअलल हसबी कुल्लुल अरबी फी खिदमतिही अल्लाहु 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 अल्लाह अल्लाहु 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 अल्लाह सअती शजरुन तक़ल हजरु शक़ल क़मरु बिइशारतिही अल्लाहु अल्लाह। हेलो गाइस, तो आज अब हम घर जा रहे हैं। तो आज हम एक ही कैटल की फार्म क्यों बना पाएंगे, यूडीएफ कैटल फार्म की। हम सूरती में गए थे, लेकिन सूरती में कई था हमने कल बना ली थी। तो आज हमने से यूडीएफ की बनाई है। तो उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आई थी। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी। अल्लाह हाफ़िज़।